ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਹਮਲਾ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਂਤ ਆ, ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਦੋਸ਼ ਬਣਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਫੜੋ ਫੜਾਈ ਆ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਦੂਸਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਦਹਿਸ਼ਤ ਆ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਵਾਪਰਨਾ, ਕੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਕੀ ਬੀਤੂ। ਅਸੀਂ ਕੌਮ ਦਾ ਇੱਕ ਵਫਦ ਲੈ ਕੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਅੱਗੇ ਸੇਵਿਆਂ ਦਾ ਰਾਹ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਂਤ ਨੇ। ਜੋ ਵਾਬ ਲੇਲਾ ਇਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਬੇਲੋੜ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਫੜੋ ਫੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਐਕਟ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਦਹਿਸ਼ਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਔਰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਨੇਕਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੇਕਸੂਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਹਮਲਾ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਂਤ ਆ, ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਔਰ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਉਹਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਹਮਲਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਸਖਤ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਦੋਸ਼ ਬਣਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਫੜੋ ਫੜਾਈ ਆ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਦੂਸਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਦਹਿਸ਼ਤ ਆ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਵਾਪਰਨਾ, ਕੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਕੀ ਬੀਤੂਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੰਤਾਪ ਭੋਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬੇਗਾਨਗੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਆ ਉਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲੀ, ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਕਬਜ਼ਾ ਲੈਣ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲੀ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਸਿੱਖ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵਾ ਉਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਲੱਗਦੀ ਨਹੀਂ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਆ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ, ਜਿਹੜਾ ਵੋਟਾਂ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਅਤੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਅੱਜ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੱਥ ਠੋਕਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਮੁੜ ਵਸਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬਰਬਾਦੀ ਦੇ ਕੰਢੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਖੜ੍ਹਾ ਨਾ ਕਰੀਏ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ
जिथे असी सेंटर की सरकार नू यह कहना चाहते हैं कि सारे जिहड़े नौजवान ने इन्हां नू छड्डिया जावे, इन्हां नू रिहा किया जावे। और इस संबंध दे विच असी एक 11 मैंबरी कमेटी आने वाले 2-3 दिनों दे विच असी पंजाब दे CM दे कोल भेजांगे, जिहड़ी इस मसले दे उत्ते गल करूगी और पंजाब सरकार नू अपनी जिहड़ी स्थिति आ उह स्पष्ट करनी पवेगी। और उस तों बाद फिर असी पूरे जिहड़े पंथ दी मीटिंग आ उह असी डेट बाद विच ऐलान करांगे। असी उह मीटिंग बुला के सारिआं दी राय लै के कि जे सरकार पंजाब दी जां सेंटर दी अपनी जिहड़ी रवायत आ जां अपना उह तरीका नहीं बदलदी ते फिर पंथ की करे जां कौम की करे, जिहदे नाल असी अपने अपनी होंद नू बचा के असी अपनी लड़ाई जिहड़ी आ उह सारिआं दा साथ लै के लड़ सकीए। सो इस करके BJP नू असी दुबारा कहना चाहुंदे आ, हालात ना खराब किते जाण। हालात बहुत खराब होए सी पंजाब दे, उह कोई भी पंजाब दा वसनीक आ उह दिनां नू याद करके उहनू अज कंबनी छिड़दी आ। इस करके पंजाब दी देश नू बहुत वड्डी देन आ, पंजाब दी बहुत वड्डी कुरबानी आ देश नू आजाद करवाउण वास्ते। इस करके सिखां नू वफादार समझिया जावे, सिखां ते शक ना कीता जावे। शक दी सूई जिहड़ी आ इहनां नू पूरे दुनिया दे विच जिहड़ा इहनां दा मूंह मुहांदरा तुसीं देख लो, जिथे भी किते हड़ आउंदा जां कुछ भी आउंदा सिख उत्थे पहुँच के मनुखता दे भले लई अपने उह कम करदे ने, लंगर वगैरह लाउंदे ने। पर तुसी उन्हां नूं अतवादी जां वक्खवादी कह के उन्हां दा जिहड़ा मुहांदरा उहनूं वगाड़ दिओ, इस नाल ना तां BJP नूं कोई फायदा होना ते ना जिहड़े सिख ने उन्हां ने खत्म होना। इस करके सिखां ने अपनी रवायत दे मुताबक चलदे रहना। असी चाहुंदे हां कि इह पंजाब जिहड़ा वधिया तरीके दे नाल वस रिहा इहनूं वसण दित्ता जावे। अपने सियासी लालच नूं मुख रख के जां कोई इहो जी गल्लबात मुख रख के इहदे हालात ना खराब कीते जाण। इस करके असी शांति चाहुंदे आ। और नाल दी नाल असी इह वी इक वार्निंग भी दिंदे आ कि जे इस तरह दा दौर जारी रहा फिर सिख शांतमई ढंग दे नाल अपने आउण वाले समें दे विच इक बहुत वड्डी लड़ाई जिहड़ी आ उह लड़नगे। उहदे लई असी सारिआं दे नाल गल्लबात करांगे, देश विदेश विच वसदे जिहड़े सिख ने उहनां दी असी राय लवांगे। और उस तों बाद फिर असी जिहड़ा अपना हक आ जो साडा जिहड़ा फर्ज आ उहनूं असी बाखूबी निभावांगे। सेंटर सरकार दे दोहरे मापदंड ने, जदों प्रैशर पै रिहा सिखां दा थां थां ते धरने ते मोर्चे लग रहे ने कि साढ़े जिहड़े बंदी सिंह ने उन्हां नूं रिहा किया जाए, तो इंटरनेशनल पद्धर दे उत्ते भी इस देश की पुछगिछ हो रही है भी जदों उह सजावां भुगत चुके ने तुसीं रिहा क्यों नहीं करते। उन्हां नूं ना रिहा करन दे बहाने ये माहौल नूं होर खराब करके कि देखो आ जिहड़े लोग ने ये पंजाब दा माहौल खराब करनगे, जे असीं उह छड्ड दित्ते ते पंजाब इत्थे रहना नहीं जां पंजाब दे हालात बहुते विगड़ जाणगे, ये जिहड़ा उत्थे तरीका वरत्या जा रिहा। असी ये गल कहने कि जदों संत जरनैल सिंह हुणां ते केस बनिया तो उन्होंने अपनी गिरफ्तारी दी, साढ़े सारिआं ते केस बने, असी गिरफ्तार होए, असी जेलां विच रहे, असी जेलां कट्टियां, असी वो सारा कुछ भुगतिया वा, पर वह सारा कुछ है झूठा सी। असी सारे ज्यों जिवें गए उवें असी वापस आए। ये कानूनी कार्रवाई दे दी रुकावट नहीं, पर जिहड़ा कानून आ ना वो अपने हद बन्ने ना टप्पे, बस असी आ कहने। जिथों तक संबंध अजनाले दा है ते बाकी हुंदा, जिथों तक वो नशे छड़ा रहा सी, दाड़ा केसर खा रहा सी, वह अमृत छका रहा सी, जां वह लोगों नूं सिखी दे नाल जोड़ रहा सी, आनंदपुर साहब जिन्हों कहिंदे जी ए के
एफ वह आनंदपुर साहब के संज रहे यही कहें ना कि सिखो खालसा तो तुम मंगते जे पहले आनंदपुर साहब के घर जो बढ़ो अमृतधारी तो होवो गुरु वाले तो बनो ये किहड़े पासे चलो ये वह भी ये आनंदपुर साहब की गल करता है आनंदपुर साहब की गल करनी कलगीधर पातशाह की गल है ये इनू फजूल का पत्रकारी ने ते सेंटर दियां सरकारां ने मिल के उलझाया है ऐसी कोई गल नहीं हैगी। दूजी गल जिथों तक संबंध अजनाले का असी पहला भी कहा सी अज भी कह रहे हैं कि गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह का सत्कार माण सब तो पहला चाहिदा सी जे उहदे च किसी ने भी कताई की तो असी उसकी भी निखेधी की सी जिहड़े पुलिस अफसर नूं सट्टां लगियां ने साडी उस दे नाल भी हमदर्दी है कि उन्होंने सट्टा नहीं सी लगनी चाहिए किमें लग गई किन्ने लाइया कौन सानू नहीं पता पर ओ भी गलत है पर यह नहीं है भी जे किसी एक अद्धे पुलिस वाले दे नाल इदां दा विहार हो गया तो तुसीं समुची कौम दे नाल जां समुची जथेबंदी दे नाल जां सिख नौजवानों के उत्ते जुल्म दी चक्की पीसन लग जाओ ये किसी भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता नहीं गलत लुट खो की है मतलब के होर कोई किया ठीक है एक एक्सीडेंट हो गया अज नाले कई बार ऐसा गल् हो जाए वापर जाए वापर गई है पर उनका हल यह नहीं है भी तुम सिख कौम के नौजवानों ने भी फटके मार दो सारे जो चक डबरू डबरू जो भेज दो होर कि भेज दो ये कोई हल नहीं है सो वो जे होया है तो कानून मुताबक जो कानून इजाजत देता है उस मुताबक देना दे कानूनी कार्रवाई की जा सकती है उनकी आइडेंटिफिकेशन भी किहड़े बंदे ने सट लाई है किन्ने लाई है कि अमृतपाल ने लाई उनकी कोई फोटो लाने की डांग सोटा मार दे फोटो हैगी है सानू भी विखाओ जे किसी होर ने लाई तो उन्हें तो कार्रवाई करो असी इस गल तो नहीं मतलब कि कहते भी असी भी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए साड़ी हमदर्दी उस पुलिस अफसर के नाल भी पूरी है अभी एक मिनट रो मिनट बेनती है जी जरा 11 मैंबरी कमेटी हो 12 हो 13 हो 9 हो 5 हो सा कोशिश होएगी कि श्रोमणी कमेटी के मैंबर भी हो हरियाणा कमेटी के मैंबर भी दिल्ली कमेटी के मैंबर भी पंथ दियां वख-वख राजनीतिक समाजिक धार्मिक जथेबंदियों के नुमाइंदे भी हो असी कौम का एक वफद लैके भगवंत मान में कहे कि अगे सेव्या का राह इधर ना जा।